ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀ, ਯਸੂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਇੱਕ ਗਾਉਂ ਮੇਂ ਹੁਆ, ਤੋ ਵਹਾਂ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਥਾ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਹੀ, ਫਿਰ ਵੋ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜਲੰਧਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਮੇਂ ਯੇ ਪੜ੍ਹਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਵਹਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਲੰਧਰ ਮੇਂ ਬੀ ਏ ਕੀ, ਦੈਨ ਆਈ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਗੈਟ, ਮੈਂ ਆਰਮੀ ਮੇਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤਾ ਥਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਲੰਧਰ ਬਹੁਤ ਫੇਮਸ ਹੈ ਆਰਮੀ ਕੇ ਲੀਏ, ਜੋ 1962 ਕੀ ਵਾਰ ਹੋਈ ਥੀ, ਉਨ ਦਿਨੋਂ ਮੇਂ ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਥਾ, ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਜੋਸ਼ ਥਾ ਉਸ ਏਰੀਆ ਮੇਂ, ਜੋ ਲੋਗ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋਤੇ ਥੇ, ਬੀ ਏ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਤੋ ਵੋ ਸਭੀ ਕੇ ਸਭੀ ਆਰਮੀ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਗ ਜਾਤੇ ਥੇ, ਜੈਸੇ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਮੇਂ ਜੋ ਬੀ ਏ ਮੇਂ ਥੀ, ਉਸਮੇਂ 13 ਲੜਕੇ ਥੇ, ਔਰ 13 ਸੇ 10 ਲੜਕੇ ਜੋ ਕਮਿਸ਼ਨ ਮੇਂ ਗਏ ਥੇ, ਔਰ ਬਾਕੀ ਜੋ 3 ਥੇ ਉਨਮੇਂ ਮੈਂ ਵੀ ਏਕ ਹੂੰ, ਵੋ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਗਏ। ਤੋ ਖੈਰ ਮੈਂ 2 ਦਫਾ ਆਰਮੀ ਕਾ ਟੈਸਟ ਦਿਆ ਕਮਿਸ਼ਨ ਕੇ ਲੀਏ, ਔਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਾ, ਤੋ ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦਾ ਕੀ ਕੁਛ ਔਰ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਕਭੀ ਕਭੀ ਜੈਸੇ ਅਜ਼ਾਇਆ ਮੈਂ ਲਿਖਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸਕੇ ਪਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਸੇ ਬਹੁਤ ਉੱਚੇ ਹੈ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੈ ਰਹੇ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੋਕ ਕੇ ਕਾਮ ਆ ਸਕਾ ਕੈਨੇਡਾ ਆਨੇ ਸੇ। ਤੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੁਆ, ਤੋ ਮੈਂ 1967 ਮੇਂ ਫਿਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਾ ਕਰ ਫਿਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਮੇਂ ਮੈਨੇ ਲਾਅ ਕੀਆ, ਔਰ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਆਈ ਕੇਮ ਹੇਅਰ, ਔਰ ਮੈਂ 9 ਅਕਟੂਬਰ 70 ਮੇਂ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇਂ ਆ ਗਿਆ ਥਾ, ਜਬ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇਂ ਕੋਈ ਦੋ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇਂ ਨਹੀਂ, ਟੋਰਾਂਟੋ ਮੇਂ ਸ਼ਾਇਦ ਦੋ ਕੁ ਹਜ਼ਾਰ ਇੰਡੀਅਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹੋਣਗੇ ਟੋਟਲ, ਉਹ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਕੋਈ ਦੇਖਣੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਥੇ, ਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਖੁਦਾ ਕੀ ਮਰਜ਼ੀ ਥੀ। ਔਰ ਬਿਫੋਰ ਇਸਸੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪੂਰੀ ਗਵਾਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੂੰ, ਮੈਂ ਮੋਨਿਕਾ ਔਰ ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਕਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹੋਂ ਨੇ ਮੁਝੇ ਮੌਕਾ ਦੀਆ, ਔਰ ਇਹ ਕੁਛ ਸਮਝਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਬੈਨੀਫਿਟ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਜੋ ਕਾਮ ਮੋਨਿਕਾ ਐਂਡ ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਭਸੇ ਉੱਤਮ ਕਾਮ ਹੈ, ਇਸਸੇ ਬਿਹਤਰ ਕੋਈ ਕਾਮ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲਿਖਾ ਹੈ ਇਸਮੇ ਜੇਮਸ 5:20 ਮੇਂ, ਲਾਸਟ ਵਰਸ ਹੈ ਉਸਕੀ ਜੇਮਸ ਕੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹੂੰਗਾ ਫਿਰ ਥੋੜਾ, ਲੈਟ ਹਿਮ ਨੋ ਦੈਟ ਵਿਚ ਕਨਵਰਟਸ ਦਾ ਸਿਨਰ, ਇਹ ਸਿਨਰ ਕੋ ਹਮ ਸਭੀ ਸਿਨਰ ਹੈ, ਰੋਮਨਸ ਮੇਂ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਏਕ ਵੀ ਰਾਸਤਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਭੀ ਕੇ ਸਭ ਨੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਆ, ਔਰ ਸਭੀ ਉਸਕੀ ਜੋ ਰਾਈਚਸਨੈਸ ਹੈ ਉਸਸੇ ਹਮ ਲੋਗ ਸ਼ੋਰਟ ਹੈ, ਵੀ ਆਰ ਸ਼ੋਰਟ ਆਫ ਰਾਈਚਸਨੈਸ, ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਕਾ ਪਿਆਰ ਉਸਕੀ ਰਾਈਚਸਨੈਸ ਹਮ ਅਡੋਪਟ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਮ ਰਾਈਚਸ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਜੋ ਕਾਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੈਟ ਹਿਮ ਨੋ ਦੈਟ ਹੀ ਵਿਚ ਕਨਵਰਟਸ ਦਾ ਸਿਨਰ ਫਰੋਮ ਦਾ ਐਰਰ ਆਫ ਹਿਸ ਵੇ, ਉਸਕੀ ਜੋ ਗਲਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਉਸਸੇ ਵੋ ਕਨਵਰਟ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਉਸਸੇ ਚੇਂਜ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਇਹ ਜੋ ਮੋਨਿਕਾ ਹੈ ਔਰ ਵੀ ਸਾਰੇ ਜੋ ਲੋਕ ਇਨਕੇ ਸਾਥ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਵੋ ਸਭੀ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਜੋ ਗਲਤ ਰਾਸਤੇ ਪੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਉਨਕੋ ਯੇ ਬਦਲਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਇਸਸੇ ਬਿਹਤਰ ਕਾਮ ਕੋਈ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ। ਫਰੋਮ ਵੇ ਸ਼ੈਲ ਸੇਵ ਏ ਸੋਲ, ਦੇ ਆਰ ਇਨ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆਫ ਸੇਵਿੰਗ ਸੋਲਸ, ਹਮਾਰੀ ਆਤਮਾ ਜੋ ਹਮੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸੇ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਸੇ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਉਸਕੋ ਬਚਾਨੇ ਕੀ ਸਭੀ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਔਰ ਯੇ ਆਪਣੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ, ਯੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਇਨਕੋ ਇੱਕ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀਆ ਹੈ, ਇੱਕ ਕਾਮ ਦੀਆ ਹੈ, ਔਰ ਯੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੀ ਡਰ ਕੇ ਯੇ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਸਸੇ ਬਿਹਤਰ ਕੋਈ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸਕੇ ਆਗੇ ਕਿਆ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਸੇਵ ਸੋਲ ਫਰੋਮ ਡੈਥ ਐਂਡ ਸ਼ੈਲ ਹਾਈਡ ਏ ਮਲਟੀਟਿਊਡ ਆਫ ਸਿੰਸ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਕੋ ਯੇ ਬਦਲਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਜੋ ਬੰਦੇ ਇੱਧਰ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆਜ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਆਪ ਮੌਤ ਸੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਦਾਖਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਆਮੇਨ।
और ये है, ये दोनों है आप इसकी वजह। जो बंदा किसी को बचाता है उसका नाम एक खास किताब में लिखा हुआ है, सेविंग सोल्स इज द ग्रेटेस्ट बिजनेस। और जो जिसको जो बच जाते हैं उनके सभी के सभी गुनाह जो है वो कवर हो जाते हैं। धन जो जिसके बख्शे गए सब गुनाह और टके गए सब ऑर्गन सदा, देवर लिखता है। तो वो जो काम ये कर रही है, मेरा ख्याल इससे बेहतर कोई काम नहीं है। मैं जैसे मैंने कहा है, मैं आपको बधाई देता हूँ जो काम आप कर रही हैं, और इस काम को और भी आगे लेके जाओ। आज मुझे 9 महीने के बाद मैं आया हूँ और मुझे लगता है कि बहुत तरक्की हो रही है, जैसे जैसे नंबर में आज देख रहा हूँ। एंड आई वॉन्ट टू थैंक गॉड एंड थैंक दीज पीपल। जब मैं इधर आया 70 में, तो मैं तो वैसे लॉ में जाना चाहता था, बट आई गॉट इन टू बिजनेस इन 1972 एंड वी स्टार्ट गोइंग वेरी गुड। थोड़े लोग थे और बहुत ही अच्छा काम हो गया, इस करके मैंने वो छोड़ दिया। तो उसी में काम करते गए। पर बात क्या है जो समझने वाली है कि जो हमारी एजुकेशन होती है, मेरी भी थी, और जो कुछ भी हम दुनिया में सीखते हैं वो बिल्कुल एंटी बाइबल है, बाइबल के खिलाफ है। जो कुछ भी हम पढ़ते हैं हमें अपने पे विश्वास करने का सब नॉलेज देते हैं कि वी शुड बिलीव आवर सेल्व्स, बट इट इज नॉट राइट। वी कैन, हम लोग बहुत ही लिमिटेड काम कर सकते हैं अगर आप अपने को बिलीव करते हैं। आपको परमेश्वर को बिलीव करना है, उस पे सब को छोड़ना है, जो बहुत बड़े बड़े काम आपकी जिंदगी में आपके फायदे के लिए और आपके लोगों के फायदे के लिए कर सकता है। तो ये बात बहुत समझने वाली है। जितना भी नॉलेज हमें दुनिया से मिलता है, दुनिया की किताबों से मिलता है, और बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर को आप सुनते हैं, क्योंकि मैंने सुने अपनी जिंदगी में बिजनेस में, और बहुत मीटिंग अटेंड की है, तो वो सभी के सभी आपको तैयार करते हैं कि पैसा कैसे बनाना है। बाकी सब कुछ भूल जाओ, कुछ भी करना पड़े पैसा बनाना है, पैसा बनाना है, पैसा बनाना है। बट वी पीपल हु आर वेरी चोजन पीपल, आप सभी एक चोजन, आपको चोजन का लफ्ज क्या होता है, आप चुने हुए लोगों, ओके? आप आ जाए हो मसीह में, जहां मैं आज से 30-40 साल पहले आ गया, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट यू आर ऑलवेज इन द माइंड ऑफ गॉड, इन द हार्ट ऑफ गॉड, क्योंकि आप प्रोडिगल सन की तरह आप खुदा के प्यार से दूर हो जाते हैं। उसके दिल का प्यार कभी कम नहीं होता, ऑलवेज इट इज इन हिज हार्ट, यू आर ऑलवेज इन हिज आईज एंड इन हिज हार्ट। एंड वो जैसे प्रोडिगल सन का डैडी उसकी इंतजार करता रहता था, और हर रोज जिस तरफ वो गया था उस तरफ वो देखता रहता था। जब वो आया तो उसकी उसकी तरफ वो भाग के गया। ऐसे ही हमारा खुदा आज भी सब लोगों के लिए, सब, अब हम तो बहुत थोड़े हैं या 100-150 हैं, पर वो सारी दुनिया के लिए वो इंतजार कर रहा है कि कब मेरा बेटा, कब मेरी बेटी वापस आती है, क्योंकि उसने सारी जहान के लिए, एक एक बंदे के लिए उसने जान दी है, और वो उसको माफ करने के लिए तैयार है, प्रोवाइडेड कि हम लोग वापस आ जाए। जैसे वो प्रोडिगल सन आया और उसने उसको माफ किया, और उसको उसके कपड़े बदले, उसको रिंग दी, उसके शूज नए डाले, और ये भी कहा कि जो कुछ मेरा है वो सब कुछ तेरा है। और आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मसीह के पास क्या है। हमारा मसीह ऑल एंड ऑल है,
डैड फादर ने सारे का सारा इतिहाद मसीह को दे दिया और हम उसके साथ अधिकारी हैं, हम उसके साथ को ओनर्स हैं, जो कुछ उसका है वो सब भी हमारा है। तो उस प्यार को हमें समझना चाहिए। क्या हुआ कि ऐसे जैसे जिंदगी यहाँ चालू हुई और सभी यंग लोग आए थे, फिर शादियां हुई और सब पढ़ी लिखी लड़कियां लड़के सब बहुत, तो हम लोग, मैं भी उसी में था, सब हम भूल गए कि कोई कोई क्रिश्चियनिटी भी कोई चीज है। बेशक मैं क्रिश्चियन फैमिली में पैदा हुआ था। हुआ क्या कि उसके बाद बहुत ही अच्छा हो गया और बिजनेस 1985 में तक बहुत अच्छा हो गया। मेरी वाइफ फेडरल गवर्नमेंट में काम करती थी एंड उसने जब काम हो रहा बहुत अच्छा हो गया तो उसने वो भी नौकरी छोड़ दी और मेरे साथ ही करने लगी। तो क्या हुआ, खुदा परमेश्वर वो देख रहा था कि मैं किस तरफ जा रहा हूं। क्या हुआ उसके बाद ऐसे एक दो फैसले हुए इन्वेस्टमेंट के बाई 91-92 सब कुछ हमारा चला गया, वी लॉस्ट एवरीथिंग एंड दैट वाज द बेस्ट थिंग हैपेंड। एंड देन उसके साथ 93 में मेरे स्पाइनल कॉर्ड में ट्यूमर था, कैंसर था, पर जब उसको निकाला तो वो बनाई निकला तो बड़ा नहीं, तो मेरी ये लेग पैरालाइज हो गई थी। वो थोड़ा सा ठीक हुई एक साल तो मेरी पैंक्रियास में कैंसर हो गया 94 में, उसका ऑपरेशन हुआ जिसको 3 साल लगे मतलब हील होने को। तो जब ये पहला ही हुआ था, ये समर ऑफ 93 की बात है, और मैंने सभी एक सब कुछ इकट्ठा सा आ गया कि जैसे हमारी प्रॉपर्टी सब चलेगी, मैं हॉस्पिटल में चला गया और मैं अपनी वाइफ को बोला कि मैंने कहा ये हमारी जिंदगी, यो दो डबल लाइफ थी, मैं चर्च में भी बहुत एक्टिव था, कोई पुराने बंदे आपको 30-40 साल वाले मिले तो आपको बताएंगे कि आई वॉज वेरी एक्टिव इन चर्च, बट आई वॉज वेरी एक्टिव इन सेकुलर लाइफ टू, बहुत पार्टियां, खाना पीना, जो कुछ भी जो बिजनेस वाले करते हैं वो हम करते थे। तो वो बता देख रहा था कि जो मेरा डबल स्टैंडर्ड है उसको वो कैसे करे, और बहुत आसान नहीं था मेरे लिए कि उस लाइफ से जो बिजनेस की लाइफ थी उसमें से मैं निकल के टोटली क्रिश्चियन हो जाऊं, जितनी देर वो सब कुछ मेरे पास था मींस मनी, क्योंकि मनी से क्या करते हैं, पैसे से आप लोगों को मिलते हैं, अपने यारों दोस्तों से, अपने सभी से मिलते हैं। तो ऐसा टाइम आया जब मैं हॉस्पिटल चला गया तो हमारे जितने 5-6 घर थे 93 में वो सब लोगों ने किराए लेने बंद कर दिए। जो लोग इधर थे 93 में उनको पता होगा कि डिप्रेशन आ गया था प्रॉपर्टी में, बहुत डिप्रेशन, जो प्रॉपर्टी थी वो तकरीबन 40% नीचे आ गई थी, इधर जितने भी प्रॉपर्टी घर वगैरह है, तो वो सारे के सारे घर हमारे चले गए। जो घर हमने कस्टम मेड बनवाया था बैकिंग ऑन द रिवर मिसागा रोड में, जो 5.5 लाख का बनवाया था और वो मैं 89 में 8 लाख का बेच सकता था, बट आई हैड टू सेल इन 93 फॉर 450-490 जो हमने खर्च किया था। पर मैं अपनी वाइफ को जब ये सब कुछ इकट्ठा आया, दफ्तर था, दफ्तर बंद करना पड़ा, तो जब ये सब कुछ आया तो मैंने अपनी मिसेज को बता दिया। मैंने कहा क्योंकि हम लोग डबल लाइफ जी रहे थे, ना तो हम क्रिश्चियन ही थे पूरी तरह से, और क्योंकि बिजनेस में ऐसा ऐसी लाइफ थी जो कि बिल्कुल क्रिश्चियनिटी के खिलाफ है, तो वो मैंने एकदम एक बंदे को बुलाया और अपना जो था जैसे ड्रिंक्स वगैरह के 25-30 बॉटलें हमारे घर में पड़ी होती थी, तो मैंने बोला भाई मैंने आज से छोड़ दी और आप
उठा कर ले जो, इसको फेंक दो, यही कहीं भी फेंकता है। तो उस दिन से जब हम दोनों मिले तो मैंने रिपेंट करना शुरू किया। मैंने बोला रिपेंटेंस एंड फॉरगिवनेस, प्रेड एंड प्रेड एंड प्रेड, और मैं परमेश्वर और वो तो पहले ही इस बात का जो मेरे से होने थी वो इंतजार कर रहे थे कि कब मैं वापस आऊं उस जिंदगी निकल के, जो जो जिंदगी है मसीह में, जो जिंदगी है उसमें मैं कैसे आऊं। तो वो मैं आ गया 93 में। तो जब मैं हॉस्पिटल में था इसके ऑपरेशन के लिए मिसोगा हॉस्पिटल, तो वहां देन आई सॉ जीसस स्टैंडिंग बाय माय बेड साइड। And then two times he embraced me. Two times he embraced me. And that was a turning point in our lives. We lost everything. हमारे बच्चे अभी ये बातें हैं जो ग्रेड वन से जो प्राइवेट स्कूलों में पढ़े थे, जो हमारे बेटे दोनों, ये थोड़ा सा मैं इसलिए बताना चाहता हूँ टू ग्लोरीफाई गॉड, ओके, नॉट टू प्रमोट मी, लाइक दे वेंट टू व्हाट इन ओकविल स्कूल, मोस्ट एक्सपेंसिव स्कूल, एपलबी कॉलेज, एंड वो हॉस्टल में रहते थे, और जब वो यूनिवर्सिटी गए तो उनको वो सब लेना पड़ा जिसके लिए स्कूल में हम इतनी इतनी फीस देते थे। तो सब कुछ चला गया, हमारे पास कुछ नहीं रहा। And then, थोड़ा सा ठीक हुआ, and then मेरी पैंक्रियास खराब हो गई, जिसको for that I was in hospital for couple of months, for almost for 2 months I couldn't eat through the mouth, they were feeding me through the intravenous, okay, and my weight from 225 like 180, so like we lost everything. And then my niece, Kamlesh, he used to live with us for 14 years, मेरे भाई की बेटी थी, तो उसका घर मैंने लेके दिया था 86 में, तो उसने मुझे बोला कि चाचा हमारे घर आ जाओ, और जब तक आप ठीक नहीं होते, you live with us. And then we had to live with her for 3.5 years. I could not work for 3.5 years, but I gave my life to Jesus, not me alone, but my wife. And then when I could not work, then when I recovered a little from pancreas operation, and then there was a crusade tha, Morris Rulo ka, aapne naam suna hoga, he's a great evangelist, Toronto Convention Center mein, and my wife took me there. वहां मैं दो लोगों को मिला, दिस वॉज ऑल प्लान्ड बाय गॉड, एंड एक से कनाडा क्रिश्चियन कॉलेज से डॉक्टर रॉबर्टसन, एक दूसरा एक चर्च मिसोगा में, अभी तो उसका नाम कोवेनेंट किंगडम है, बट इट यूज्ड टू बी डीपर लाइफ। आप शायद टीवी पे वो पैट फ्रांसिस लेडी स्पीकर है, वो बहुत, अगर कोई बंदा, आज तो मैं नहीं जाता उधर, बट For 8 years, I went 3 times a week, 3 hours one time. And that was the church where God changed my whole life. And then after 40 years, I was about to start, I was thinking in 97, end of 97, what to do. Then he guided me, he spoke in my ear, and he said, do this business. Of course, it was the same what we were doing before. पर उसमें हमें दोबारा इतनी अच्छी बहुत कामयाबी मिली, जिसमें after 40 years मेरे दोनों बेटे भी उसी में अभी काम करते हैं। हम mainly we dealing in retirement homes, हम build भी करते हैं, बेचते भी हैं, वो जो जिसमें senior लोग जाके रहते हैं। तो that is what my testimony is, that what is the main point? Your main point is mein wo ye hai jo aap jisse aapko fayda ho sakta hai,
कि वो हमें इतना प्यार करता है कि वो हमें बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है। कोई भी चीज हमारे और उसके दरमियान खड़ी होती है, कोई रुकावट बनती है, तो वो उसको रिमूव कर सकता है, कुछ भी क्यों ना कॉस्ट हो उसकी। बेशक मेरे को जितनी मर्जी सफरिंग के थ्रू जाना पड़ा, सब कुछ लॉसेस के जाना पड़ा, बट माई सोल इज अलाइव एंड आई एम इन इंटरनल लाइफ एंड आई सर्व गॉड फॉर द लास्ट अगेन फॉर लास्ट अबाउट 14 ईयर्स व्हेन वी केम बैक एंड वी स्टार्टेड आवर चर्च एंड द चर्च इज डूइंग वेरी गुड विच इज अ न्यू लाइफ गॉस्पेल टेम्पल एंड क्या लिखा है कि डेविड पर भी बढ़िया प्रॉब्लम आई थी। अगर आप साम 119 पढ़ें, उसकी 67 वर्ष में लिखा है कि जब मैं गुमराह हो गया था तो तूने मेरे पर मुसीबत लाए, क्योंकि मुसीबत का आना बहुत जरूरी है। वो इसलिए मुसीबत हम पर भेजता है कि हम लोग ठीक हो जाएं, क्योंकि बच्चे हैं तो बच्चों को वो इतना प्यार करता है तो उनको कुछ भी करके उनको वो सेव करना चाहता है। तो ये मैं कहना चाहता था, और मैं एक 3 वर्सेस मैं आपके लिए पढ़ूंगा। वो वर्सेस हैं साम 91 की जो आखिरी 14, 15, 16 वर्स है, उसमें क्या लिखा है, और ये मैंने किया है और मैं बोलता भी हूँ। कुछ लोग हैं मेरे पादरी साहब भी हैं जो हमारे साथ काम करते हैं, सुषमा टीना उनकी मम्मी भी बैठी है जो मुझे बहुत देर से जानते हैं। क्योंकि जितनी देर आप परमेश्वर को अपने दिल से पूरे दिल से प्यार नहीं करते, आप उसके काबिल नहीं है। आपको किसी चीज का फिक्र ना करें, जिंदगी का कोई फिक्र ना करें, जब आप उसके हो जाते हैं तो वो आपके हर चीज का वो जिम्मेवार होता है। आपको कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं, ना दुनिया का डर, ना किसी और चीज का, ना किसी, आप जो कुछ भी करना है वो अपने मसीह के लिए करना है, और वो आपके लिए वो सारा काम करेगा। वो आपको कभी वो काम नहीं देगा जो आप कर नहीं सकते। मुश्किल काम वो लेता है, जो काम आप कर सकेंगे वो ही देगा। लिखा साम 127 में कि वो अपने प्यार करने वालों को नींद में ही दे देते हैं, नींद में दे देता है। आपको दिखा देगा, आपको रोया, आपको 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 दिखा देगा कि तुम ये करो। साम 32 वर्ष 8 में लिखा है कि मैं देखूंगा कि तुझे क्या करना है, किस रास्ते पे जाना है। ठीक है, वो जो आप वचन को आप इतना पढ़े कि आपके जिस्म में, आपके दिल जिस्म में वचन जो है ना, बाइबल, वो रच जाए, ताकि देवर लिखता है कि बहुत अच्छा हुआ कि मैंने तेरा कलाम अपने दिल में छुपा रखा है, ताकि मैं वक्त आने पर इसको इस्तेमाल कर सकूं, आप उसको ना इस्तेमाल कर सके। तो ये 3 वर्सेस हैं जो प्यार के बारे में है, कि लिखा है कि तू, क्योंकि तूने मेरे से प्यार किया है, परमेश्वर लिखता है कि क्योंकि लिखा है क्योंकि ये उर्दू में है, जरा मैं इंग्लिश में नहीं पढ़ा, मैं उर्दू में पढ़ रहा हूं। क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया, सभी ने दिल लगा के देखा कहीं ना कहीं, क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया इसलिए मैं उसे छिड़ाऊंगा। दिस इज द प्रॉमिस ऑफ गॉड। अगर आप उसको प्यार करते हैं, साबित कर देते हैं, और उससे ज्यादा किसी और चीज को प्यार नहीं करते, तो वो कहता है मैं छिड़ाऊंगा तुझे। उसके सेकंड वर्स है, मैं उसे सरफराज करूंगा, उसे तरक्की दूंगा।
क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है, उसका नाम पहचान लिया है। आप लोग नाम पहचानने की कोशिश करें, वो मुझे पुकारेगा, आप उसे पुकारेंगे, मैं उससे, वो मुझे पुकारेगा और मैं उससे जवाब दूंगा, समझ गया ना? ये गारंटी है, दीज आर द गारंटीज गिवन प्रॉमिसेस बाय गॉड हिमसेल्फ। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, कोई मुसीबत आए घबराने की जरूरत नहीं, जैसे मोनिका पवित्र आत्मा आपके साथ है, आप इससे कोई बिना, कोई पवित्र आत्मा की मर्जी के बिना आप इधर नहीं है, आपको पवित्र आत्मा मिल चुका है, पर इसको और पाना है, उसको लिखा के पूरी पर पूरी के साथ अपने आप को भरना है पवित्र आत्मा से और वचन से, दो चीजों से आप भर जाएंगे तो सब कुछ आपका सही हो जाएगा। मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। दुनिया में हम लोग इज्जत की बहुत, कि मेरा नाम ऊंचा हो जाए, जितनी देर परमेश्वर नहीं चाहता किसी का नाम ऊंचा नहीं हो सकता। मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा, मैं उसे उम्र की दराजी दूंगा, उम्र बढ़ जाएगी आप लोगों की। और अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। सबसे जो ऊपर चीज है वो है निजात। जो लोग मसीह में आ जाते हैं उनके नाम किताबे जो जिंदगी है उसमें लिखे जा चुके हैं, और आप अगर उसमें बने रहेंगे तो उसमें से वो नाम निकलेंगे नहीं। थैंक यू वेरी मच। हाँ जी, थैंक यू गिल अंकल आपकी गवाही के लिए। हमें पता चलता है कि किस तरह से अगर हम यीशु की राह पे चलेंगे, यीशु की राह पे चलने में ही हमारे को जिंदगी मिल सकती है। राज भाई के पास भी एक छोटी सी गवाही है। राज भाई, यू वांट टू शेयर? यस, गवाही देखिया कि किदा मैं रूहां बचाना तेनू यूज करदा जिदा भी आ। सो मैं छोटा जिहा शेयर करना चाहना। सब तो पहला 2006 खुदा ने मैनू बचाया। नैक्सट वीक मेरी वाइफ नूं बच्चियां नूं बगैर किसी क्वेश्चन तो मेरे नाल तुर पे। असीं मुड़ के कदी देखे नहीं, असीं हिंदू फैमिली तो सी। असीं उस तो बाद कदी मेरी ना वाइफ ने कोई सवाल पुछया ना बच्चियां ने पुछया, उस तो बाद असीं मुड़ के कदी देखे ही नहीं। उस तो बाद हौली हौली खुदा ने किदां मैनूं यूज करना शुरू करता। मैं KFC दे काम करदा सी, उत्थे होर बहुत सारे बंदे काम करदे पए सी, करते सी मतलब रोज एवरीडे करते। एक नवी लड़की आई उत्थे पहले दिन ही, ते वो जिदा ही वो आई ना मैं उन्हें देखा, होली स्पिरिट मैं कहना इनू मेरे बारे दस। मैं हैरान रह गया, मैं क्या ये पहली बार होया, कभी होया नहीं है। वह सिख फैमिली जो सी ते उन्हां नाल गगन सी, ते उन्हें मैं जिदा ही दसना शुरू किया, वह कहंदी नहीं अंकल अल्लाह हैगा, रब ना अल्लाह है, क्योंकि वह किसी बच्चों की बेबी सीटर करती थी, वह मुसलमान के बच्चे से वाले। तो मैं उन्होंने कहा जो जो होली स्पिरिट दसदा रहा
ਉਹ ਸੁਣਦੀ ਰਹੀ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬੁੱਕਸ ਵੀ ਵਗੈਰਾ ਦਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਤੂੰ ਚਰਚ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਟੰਗਾਂ ਤੋੜ ਦੇਣੀਆਂ ਉਹਨੇ ਉਸ ਰਾਤ ਨਾ ਇੰਨੀ ਪੀ ਕੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਘਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਭੰਨ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਚਰਚ ਨੀ ਕਦੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਰਾਤੀ ਡੇਢ ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇ ਕੀਤੀ ਪਾਸਟਰ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰੇ ਕੀਤੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸਵੇਰੇ ਆ ਗਿਆ ਚਰਚ ਤੇ ਉਹਨੇ ਆਪ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਜੀਸਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਥੋੜੇ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਦੂਰ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆ ਕਦੀ ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਹਿੰਦੂ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਲੇਡੀ ਹਿੰਦੂ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦਾ ਹਸਬੈਂਡ ਸਿੱਖ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੂੰ ਫੋਨ ਆ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਨੀ ਅੱਗੇ ਫੋਨ ਆਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਕਲ ਅਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਚਰਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਨਾ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਸਾਡੇ ਘਰ ਬੇਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੇ ਕਰੋਗੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਫਰਾਈਡੇ ਦੀ ਨਾਈਟ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ ਤੇ ਉਹ ਖੈਰ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰਤਾ ਮੈਂ ਵੀ ਸੌ ਗਿਆ ਨੈਕਸਟ ਡੇ ਸੈਚਰਡੇ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਮਤਲਬ ਲੰਘ ਗਿਆ ਸੰਡੇ ਸਵੇਰੇ ਮਾਰਨਿੰਗ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਰੂਹ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਸੰਡੇ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਖੁਦ ਆ ਜਾਓ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕਹਿੰਦੇ ਓਕੇ ਅੰਕਲ ਸਾਨੂੰ ਨੰਬਰ ਲਿਖਾ ਦਿਓ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੰਬਰ ਲਿਖਾਇਆ ਉਹ ਚਰਚ ਆ ਗਏ ਦੋਨੇ ਜਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰੁਕ ਰੁਕ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੇ ਕੀਤੀ ਤਿੰਨ ਵੀਕ ਬਾਅਦ ਸ਼ੀ ਵਾਸ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਜੀਸਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਫਿਰ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਫੋਨ ਕਰ ਲਿਆ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਜੋ ਹੋਲੀ ਸਪਿਰਿਟ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਫੋਨ ਤੇ ਦੱਸਿਆ ਉਹਨੇ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਚ ਲਾਈਫ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਆਪਣੀ ਜੀਸਸ ਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਸਿਰਫ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਐਲੀਵੇਟਰ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਐਲੀਵੇਟਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾਣਾ ਸੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਵਾਈਫ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹਿੰਦੂ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਸੀ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਪਤਾ ਨੀ ਖੁਦਾ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੀ ਕਵਾਇਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਘਰ ਉਸ ਦਿਨ ਕੋਈ ਪਾਸਟਰ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆ ਜਾਓ ਜੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਾ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਘਰ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਜੀਸਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੇਣੂਕਾ ਜੀ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਰੇਣੂਕਾ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕੋਈ ਪਾਰਟਸ ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਾਉਣ ਤੇ 3 ਸਾਲ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਤੇ ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਨੀ ਹੋਇਆ ਜੀ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨੋਰਮਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਦੀਆਂ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪਾਰਟ ਲੈਣ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੌਸ ਕਹਿੰਦਾ ਰਾਜ 15 ਮਿੰਟ ਵੇਟ ਕਰੇਗਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਕਰ ਲਾਂਗਾ ਤੇ ਉਹ ਅੰਦਰ ਪਾਰਟ ਫਿਕਸ ਕਰਨ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਹੋਲੀ ਸਪਿਰਿਟ ਕਹਿੰਦਾ 10 ਰੇਣੂਕਾ ਨੂੰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਤੱਕ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸਾਨੂੰ 1.25 ਘੰਟਾ ਲੱਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੀ ਅਗਲੇ ਵੀ ਰੇਣੂਕਾ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹੇਲੀ ਦੀ ਬਬਲੀ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਪ੍ਰੇ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਚੱਲੇ ਸੀ ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਚੱਲੇ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਰੂਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਬਬਲੀ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਮੈਂ ਬਬਲੀ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਉਹ ਖੈਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਜੀਸਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਬ੍ਰਦਰ ਨਰਿੰਦਰ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਖੜੇ ਹੋਣਾ ਪਲੀਜ਼ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵੀਕ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਮੋਨਿਕਾ ਜੀ ਨੂੰ ਘਰ ਬੁਲਾਇਆ ਖਾਣੇ ਦੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਗਰੋਸਰੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਨੋ ਫਰੇਜ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਗਰੋਸਰੀ ਤੋਂ ਖੁਦਾ ਰੂਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਾਲ ਕਰ ਨਰਿੰਦਰ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਅੱਗੋਂ ਮੋਨਿਕਾ ਜੀ ਦੱਸਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਜੀਸਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਇੱਜ਼ਤ ਮਹਿਮਾ ਜਲਾਲ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਸਰ ਥੈਂਕ ਯੂ The biggest testimony. Thank you, Bhaiya. Thank you. Thank you. मैं पहले सबको कहती थी वो जहाँ प्रियंका जाती है बच्चों पता है ये जीसस का हो जाएगा राज भैया भी अगर कोई गलती से फोन करता है तो देख लो जीसस के हो जाओगे आमेन आमेन और मैं चाहती हूँ मेरी दुआएं मेरी दिल से मेरी रूह से दुआ है कि हर कोई जो यहाँ पे बैठा है उसकी जिंदगी में यही टेस्टिमनी हो हम एक एक से ये टेस्टिमनी सुने यहाँ पे कि मैंने उसको यीशु का नाम दिया
और वो यीशु का हो गया, क्योंकि दिस इज द ओनली वर्क जिसके लिए हमें हमें सांसें दी, हमें जिंदगी दी, और वी आर हियर टुडे इसी के लिए. दैट्स द पर्पस ऑफ आवर लाइफ. और थैंक यू राज भैया. राज भैया को रात को पाखरू ने कहा कि आज ये टेस्टिमनी शेयर करनी है, और बिल्कुल दिस वाज होली स्पिरिट लेड. थैंक यू जीसस. रमन आपके वो उन्होंने सुरेंद्र किसी ने गवाही देनी है तो आप दे सकते हैं. इतनी देर हो रहा, आप अपना तैयार कर लो. एक आज थोड़ा सा शॉर्ट टाइम है तो हम आज हुरब से एक वर्शिप सिंह सॉन्ग सुनेंगे. वो ऑलरेडी यहाँ था. मुझे ये था कि मैंने जाना है कनाडा, जाना है कनाडा. घर वालों ने कहना है स्टडी कर ले, तेरा गैप पड़ता जा रहा है. मैंने कहा नहीं, मैंने करनी नहीं, स्टडी नहीं करनी, जाना कनाडा है. फिर मैंने 2014 में अपना आईलेट्स का पहला एग्जाम दिया, तो उससे एक दिन पहले, एग्जाम से पहले मेरे पापा का एक्सीडेंट हो गया, तो मेरा ध्यान सारा उन्हीं की तरफ चला गया. तो फिर मैंने ऐसा किया कि वो टेस्ट में मेरे बैंड ही नहीं आए, मे बी 5.5 बैंड थे. फिर मैंने नेक्स्ट एक बार थोड़ा गैप डाल के फिर मैंने कहा चलो मैं फिर टेस्ट दे देता हूँ कि मैंने जाना तो है ही कैनेडा. फिर मेरे 5.5 बैंड आए. फिर मैंने ऐसे किया, मैं थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड हो गया, घर वालों से लड़ाई, मम्मी से लड़ाई, हर छोटी छोटी बात पे मैंने फ्रस्ट्रेटेड होते जाना कि नहीं जाना कनाडा. उन्होंने कहा जाना कनाडा है, तू स्टडी भी नहीं करता, कोई जॉब कर ले, तूने डिप्लोमा किया हुआ है, चंडीगढ़ चला जा, कोई जॉब कर ले. नहीं, मैंने कहा नहीं, रहना घर में या जाना कनाडा है. तो काफी फ्रस्ट्रेटेड था मैं. मैंने फिर अपना टेस्ट दिया 2015 में, तो लेकिन फिर मेरे 5.5 बैंड ही आए. तो घर वाले कहते भी तू ऐसा कर, शादी कर ले, पता ही चला जाए ना अगर तू जाने जाता है. तो मैंने कहा नहीं, ऐसा भी नहीं करना, जाना भी बुद्धि है. फिर मैं 2016 में, मेरी सिस्टर जो है सिमरदीन, वो जाते थे चर्च में जाते थे. मैंने 2014 में चर्च जाना स्टार्ट किया था इनके साथ ही. बाद में मैंने चलता था, मैं प्रेयर भी करता था, लेकिन ये था कि यंग एज थी, कमियां होती हैं, इतनी जल्दी बदलाव नहीं आता. फिर मैंने 17 जुलाई को मैंने बैप्टिज्म लिया पास्टर अंकल नरूला से. वहां मैंने डेली जाना शुरू किया. तो मैं वहां जाता गया, वहां मैंने टेस्टिमनी सुनी, फिर मैंने पास्टर जी के वचन सुने. उन्होंने कहना कि गवाही होती है जो जिंदगी बदलती है किसी की. अगर जो गवाही टेस्टिमनी ध्यान से सुनेगा और उसे अपनी जिंदगी में बैठाएगा तो वो ही सफल होगा जिंदगी में, और वचन पे जो चलेगा. मैंने सुनते रहना, वहां भी इतने वीजे लगते हैं, फैमिली के पूरी पूरी फैमिली के वीजे लगे हैं. तो मैंने कई बार सोचना घर में आके कि यार अगर उनके वीजे लग सकते हैं तो मेरा भी कभी ना कभी जरूर लगेगा ना. मैं फिर भी फ्रस्ट्रेटेड था, अभी नहीं हो रहा नहीं. तो मम्मी कह रहे थे कि अब क्या करना है ना. फिर मेरे कजन ब्रदर ने मुझे एक बार सजेस्ट किया, कहता तू ऐसा कर, कोई एजेंट है बिनेरी, तो वो 5.5 में लग रहे हैं, वीजे लग रहे हैं. लेकिन उससे पहले पापा ने टेस्टिमनी की थी वहां, उन्होंने प्रोफेसी की थी कि ऐसा भी हो सकता है कि किसी एक बंदे के लिए भी रूल चेंज हो सकते हैं. तो उससे पहले मैंने टेस्टिमनी किसी की सुनी थी कि पासपोर्ट जो होता है ना बनते नहीं थे विदाउट उसके डेट ऑफ बर्थ के, वो ना हो किसी के पास जो जन्म सर्टिफिकेट होता है उसके, है ना, बनते नहीं. तो मैंने टेस्टिमनी सुनी उसकी भाई की, उसने कहा मेरा पासपोर्ट नहीं बनना था, तो लेकिन रूल ही चेंज हो गए, बस आपकी एक कोई आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए, उसके ऊपर भी पासपोर्ट बन जाएगा और 10 दिन में पासपोर्ट घर आ जाएगा. मैंने कहा अगर ऐसा इसके लिए रूल चेंज हो सकता है, मेरे लिए भी हो जाएगा. वो कुछ ही दिन बाद ऐसे हुआ कि रूल आ गया भी 5.5 में बैंड में हम वीजे लगाते हैं. तो मैंने, मेरा कजन ब्रदर दैट टाइम इंडिया आया हुआ था, तो ये कहता चल पूछ के आते हैं. मैं पूछने गया तो वो कहती एक्चुअली हमने जो है सितंबर इंटेक जो है भेज दिया है, तो तू ऐसा कर अब नहीं होगा. तो इसने कहा चल रहने दे, फिर बाद में ट्राई कर लेंगे. फिर ये कनाडा आ गया, इसने मुझे फिर एक बार सजेस्ट किया, कहता मैंने उसकी अभी वीर वीडियो देखी है, वो कह रहा है कि हम 5.5 बैंड पे वीजे लगाएंगे, तो तू जा अपने डॉक्यूमेंट दे गया. मैंने अपने सारे डॉक्यूमेंट इकट्ठे किए, वो कहता मैं पैसे सारे बाद में लूंगा, तो ऐसा अगर तू दे आ. मैं दे आ सारे डॉक्यूमेंट, मैं घर आ गया. लेकिन मुझे ये था कि मुझे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि मेरा वीजा आएगा आएगा, फिर इतनी बार मैंने टेस्ट दिया है तो वीजा आए या ना आए मुझे नहीं कोई पता था.
तो मैंने उसे दिया, मैंने कहा ये ले 10,000 रुपया जो उसे चाहिए था, बस उसने वही लिया। तो उस मैं 6 फेब को मेरी 2017 को मेरी ऑफर लेटर आई, उस दिन ही मेरा एक्सीडेंट हो गया मम्मा के साथ। तो मैं प्रॉब्लम में था, तो सुबह एक्सीडेंट हुआ, शाम को उसने कहा तेरी ऑफर लेटर आ गई है, तो ऐसा कर 15 लाख रुपया अकाउंट में अभी तुझे शो कराना पड़ेगा। वो जैसे तैसे करके हमने, परमेश्वर ने कृपा की और 15 लाख हमने जमा करवा दिया। फिर मैंने उसके, और मेरा कजन ब्रदर है वो सिमर का बड़ा भाई, वो मेरे साथ जाता रहा गाड़ी में। मैंने ऐसे ही मेरे पैर पे चोट लगी, स्वेलिंग हुई, मैं ऐसे ही अपना मेडिकल करवाने गया। 12 फेब को मैंने अपनी फाइल सबमिट करवा दी, मैंने कहा ये लो सारे डॉक्यूमेंट, मैंने शो मनी जो बैंक स्टेटमेंट सारा कुछ दे दिया उसे। तो उसने 16 फेब को उसने मेरी फाइल जो है लॉन्च कर दी कि मैंने तेरी फाइल लॉन्च कर दी है। मैंने कहा चलो, मैंने उसे फोन नहीं किया, मुझे ये नहीं, मैं कोई उतावलापन भी नहीं था, हाँ हाँ मेरा वीजा आ गया क्या हुआ क्या हुआ, तो मैंने कभी फोन ही नहीं किया। उसने फोन किया मुझे 28 फेब को, कहती है जिंदर तेरा 1 हफ्ते में पता चल जाएगा, अगर यस हुआ तो भी हम तुम्हें बता देंगे। मैंने कहा चल ठीक है। उसने मुझे 8 मार्च को फोन किया, कहती तेरे पापा के ना पेज वापस आ गए हैं, पेपर कुछ वापस आ गया साइन होने के लिए। तो मैं अमृतसर जा रहा था अपने ब्रदर के साथ मूवी देखने, मैंने कहा लग गया वीजा, चलो बैठो घर पे जाके, अब नहीं कुछ भी होगा। तो हम नेक्स्ट डे मैंने अपने ब्रदर को कहा, वो मुझे बुला रही है, वो कह रही है पापा को साथ लेके आना। मैंने कॉल की उसे, मैंने कहा पापा के साइन चाहिए, मैं मम्मा को भी साथ ले आता हूँ अगर उनके साइन भी चाहिए तो मैं उनको भी लेगा साथ में। मैंने जाया तो मेरे कजन ब्रदर ने कहा, कहता ऐसा हो नहीं सकता, तूने कौन सा बिजनेस वीजा अप्लाई किया जो तेरे पापा के भी पेपर वापस आ गए हैं, तो तू ऐसा कर कोई ना, कहता मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद तेरा वीजा आ गया तो तुझे सरप्राइज देंगे। तो मैं देखने लग गया अपने मन में, मैंने कहा यार सच्ची, पर मुझे तब मैं गाड़ी में बैठा था, मैं प्रेयर कर रहा था, तो मैंने ऐसे ही विजन देखा कि मैं अपने पास्टर जी के घर लड्डू का डब्बा लेके जा रहा हूँ। तो मैं उनके घर, तो मैंने लड्डू का डब्बा उनके घर के बाहर ही रख दिया, और मैं छोड़ा कि नहीं नहीं मैं अंदर कैसे जाऊंगा। तो मेरे ऐसे हो रहा था कि हाँ विजय ही आ गया हो। फिर मैंने जब अंदर जाके देखा तो वहां ऐसा हुआ कि मम्मा पापा ऐसे साइड पे बैठे, तो वो मैंने देखा, मुझे ऐसा लगा शायद यार कितने खुश है, अगर मेरा कोई ऐसी बात होती तो कुछ ऐसा होना था। मम्मा पापा ऐसे साइड पे बैठे, एक लड़की थी वहां रिसेप्शनिस्ट, वो ऐसे ना फेमिनियर सी हो गई थी, मैं 3-4 बार ऑफिस में गया, वो मेरे पास ही गुजरी तो वो कहती कॉन्ग्रेचुलेशन। मैंने कहा कॉन्ग्रेचुलेशन, मैं मम्मा पापा वो ऐसे बैठे, मैं खुश, मुझे पता लग गया भी हाँ श्योरिटी वीजा आ गया मेरा। तो उसने कहा कि इनकम टैक्स रिटर्न किसने भरी थी, मैंने कहा मैंने खुद भरी थी, तो पापा ने नहीं भरी तो मैंने भरी। वो कहती अच्छा, फिर धीरे से कहती कॉन्ग्रेचुलेशन आपके बेटे का वीजा आ गया। तो वो मुझे बड़ी खुशी हुई, तो मेरे पापा वहां इमोशनल हो गए। तो इस मैं ये कहना चाहूंगा कि मेरा भी चलो ठीक है, मैं बपतिस्मा लिया तो मैं प्रेयर करने लगा, उस वचन पे चलने लगा, लेकिन मैं ये कहता होता था जब मैं प्रेयर करता था, मेरे लिए बहुत ज्यादा प्रेयर करते थे सिमर दीदी, इनके मम्मा और बहुत जो मुझे जानते थे सभी प्रेयर करते थे मेरे लिए, लेकिन मैं ये कहता था, बात करता था प्रेयर करते समय, अगर मेरी प्रेयर में कोई कमी रह गई हो तो जो मेरे लिए प्रेयर करे उनकी प्रेयर खुद सुन लेना परमेश्वर। तो ऐसा ही हुआ, उन्होंने मेरी प्रेयर सुन ली, फिर दुआइयां और बनती गई। उन्होंने कहा, एजेंट ने कहा कि हमें 15 लाख में से 11,80,000 कैश चाहिए। तो मैंने कहा कैश चाहिए तो कैश कैसे देते, उस टाइम नोटबंदी की प्रॉब्लम चल रही थी, करेंसी चेंज हो गई थी, तो बैंक में से 10,000 रुपया निकल रहा था बस। उसने कहा कैश चाहिए 11,80,000 टेबल पे 15 तारीख को, तो आज 8 तारीख है। मैंने कहा मैं कैसे इकट्ठा करूंगा, तो कैश ले बाई चेक ले ले मेरे से। वो कहती नहीं, उसने ऐसा किया तो पापा कहते कोई कंजेशन कर ले कुछ कर ले, कहते नहीं ऐसा नहीं होगा। उसने 3 छुट्टियां आ गई, शुक्रवार शनिवार एतवार की इकट्ठी छुट्टियां आ गई, 2-3 दिन बचे हमारे पास, लेकिन उस परमेश्वर ने जब काम कर ही दिया तो फिर उसने कोई भी आके रोक नहीं डाली थी। मैं बैंक में गया, मेरी बैंक में भी लड़ाई हो गई, वो कहता इस लड़के ने ऑन ड्यूटी मेरी बेइज्जती की है। तो वो वहां बैठा था तो पैसे नहीं दे रहा था, तो वो कह रहा मैं इस लड़के पे केस करूंगा। तो पापा कहते इतनी मुश्किल से काम बना है, तू जा घर जा, पैसे मैं खुद ले आऊंगा। लेकिन 3 दिन में मेरे हाथ में 11,80,000 कैश था, 3 दिन में। लोगों को 10-10 हज़ार रुपया नहीं मिल रहे थे, इतने इतनी लंबी लाइनों में खड़े थे, और मेरे पास 11,80,000 कैश में था। तो एक ऐसी हुई, उसमें भी टेस्ट मनी निकल आई पैसे इकट्ठे करने में, हमारे पास ना कोई 2 लाख 100 100 के नोट दे गया। तो हमें ये था कि हम 100 100 के इतनी खरीदी है कैसे खड़ेंगे, उसके पास कैश देना है उसे। हमारे घर में एक भाई आया, वो क्रिश्चियन था, वो ऐसे नॉन था हमारा, थोड़ा बहुत जानता था। तो हम बैठे हुए थे कि क्या करें क्या करें, तो उसे पूछा कि हाँ तू किधर आया, वो कह रहा मैं तो बैंक में पैसे जमा कराने जा रहा हूँ, 2-2 हज़ार की कैश है मेरे पास,
है तो हमने पापा ने कहा कि हमारे पास 100-100 के नोट है तू ले ले तूने बैंक में जमा कराने, वो 2 लाख हमारा 15 मिनट में चेंज हो गया उसी नोट इसी वक्त उसने चेंज कर दिया। तो ये था कि फिर मैंने उसके टेबल पे पैसे रख दिए, वो कह रही अगर नहीं पैसे करते हुए आधे पैसे ही दे दे। मैंने कहा मैं तुझे सारे पैसे दे के जाता हूँ कैश ही। उसे मैंने पैसे कैश दिए तो उसने मुझे बताया सारे पैसे कॉन्ट्रैक्ट खत्म करके कि हाँ तेरा सारा कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया है। तो मैंने कहा मैंने मेरी क्लासेस कब स्टार्ट है, कहती 7 सितंबर इनटेक है तेरा। मैंने कहा मैंने तो तुझे 5 मई इनटेक लगाने के लिए दी थी। तो वो कहती तेरा आई डोंट नो तेरा वीजा 6 मंथ पहले ही आ गया, कभी ऐसा हुआ नहीं किसी का वीजा 6 मंथ पहले ही आ गया। तो ये भी मेरी टेस्टिमनी थी। उसके बाद ऐसा हुआ मैंने उसे जब पैसे दे दिए तो 6 महीने पहले आ गया। फिर मेरी 4-4.5 साल का गैप था मेरी, जब मैं एयरपोर्ट से जहाज में बैठा और मेरी आईएस भी एक्सपायर हो गई। उसके बाद ये मेरी सारी जिंदगी की गवाहियां, और भी बहुत सारी गवाहियां जो मैंने आज तक दी नहीं है, फिर मैं कभी दूंगा। पहली बार में थैंक यू गॉड, दिस वाज ब्यूटीफुल। एक बिग हैंड फॉर फॉर जीसस जिसने ये टेस्टिमनीज इनकी जिंदगी में करी। वाकई यीशु के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। वाओ प्रेज गॉड। मनप्रीत भी वहां से रोज फोन पे, दीदी मेरा वीजा कब आएगा, दीदी मेरा वीजा कब आएगा, और आज वो भी यहाँ पे है। प्रेज गॉड फॉर दैट। हालेलुया। हम अभी कुछ रह गया रिमेनिंग पार्ट। ये हमारी ब्यूटीफुल फैमिली है यहाँ पे, वी आर अ फैमिली हियर। और एक्चुअली पापा ने प्रोफेसी एक और की थी, कहते थे कि जो यहाँ चर्च पे आएंगे उनके घर वाले जो आसपास हैं उनके घर की जो कीड़ियां भी है ना वो भी मानेगी परमेश्वर को, वो भी उनके नाम में चलेगी। और ये टेस्टिमनी ऐसी है कि जो हमारे साथ में नेबर्स रहते हैं वो भी चर्च जाना शुरू कर दिया है, और जो हमारे घर वाले पीछे रिलेटिव है हमारे चाचा चाची वो भी पास्टर अंकल नूरुल्लाह जी का उनका जो आता है प्रोग्राम आता है वो सुनते हैं, वो जाते हैं, वो भी उन्होंने भी जाना शुरू कर दिया है। मैं अपनी फैमिली में अकेला मैं ही था जिसने पहले फर्स्ट टाइम बैप्टिज्म लिया था, लेकिन मेरी सारी फैमिली चर्च जाती है। दिस इज द टेस्ट।